मौसमी चेंजिंग की वजह से मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार लोग हो रहे हैं, जिसकी वजह से गले का दर्द, गले की खराश या ज़ुकाम बुखार फेस कर रहे हैं। तो अगर आपको भी ये मसाइल का सामना है तो ज़बरदस्त सा कहवा आप बनाकर घर में इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह आपको सभी चीज़ों से रिलीफ मिलेगा। इसका साइड इफ़ेक्ट कोई नहीं है। कंप्लीट कहवे की रेसिपी देखने के लिए आप वीडियो के अंदर मौजूद लिंक पर क्लिक करें और ज़बरदस्त सा कहवा जो है कम खर्चे के साथ घर में बनाना सीखें और इसके फ़ायदे हासिल करें। शुक्रिया।